दोस्तों अगर आप अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं लगाते हो तो आज से साउंड इफेक्ट लगाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर कोई मूवी बनती है तो उसमें हजारों की संख्या में साउंड इफेक्ट लगाए जाते हैं। इनके सीन को साउंड इफेक्ट और ज्यादा अट्रैक्टिव बनाता है, तो आपको आज से ही साउंड इफेक्ट लगाना है। अब आपको ये साउंड इफेक्ट मिलेंगे कहाँ, तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। मैं आपको हजारों की संख्या में फ्री साउंड इफेक्ट बताने वाला हूँ। आप जैसे ही गूगल पर सर्च करेंगे माइन इंस्टेंट, तो आपको एक एप्लीकेशन ऐसी खुलकर आएगी, एक ऐसी लिंक खुलकर आएगी जहां पर आपको हजारों की संख्या में साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। अब आप अपनी मर्जी से अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। मुझे लाइक से सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी ऐसी वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा।